दोस्तों आज की वीडियो हम बात करेंगे न्यू एंटीफालिन पीडी सिरप के बारे में। अगर आपके बच्चों को सर्दी जुकाम की समस्या हो जाती है, बच्चे को खांसी आ रही है, अस्थमा की समस्या हो जाती है, तो उसको ठीक करने के लिए, और अगर बच्चे के सीने से गड़गड़ की आवाज़ आ रही है, बच्चे को निमोनिया की समस्या हो जाती है, खांसी की समस्या है, तो इन सब सारी समस्या को ठीक करने के लिए डॉक्टर इस सिरप को यूज करने की सलाह देते हैं। लेकिन दोस्तों इस सिरप को यूज करने से पहले एक बार डॉक्टर से कंसल्ट जरूर करें, क्योंकि डॉक्टर जो बच्चे के एज व हेल्थ कंडीशन के अकॉर्डिंग दवा की डोज को अलग अलग डिसाइड करते हैं। और अब आज के लिए बस इतना ही। ऐसे दवा की नई नई जानकारी के लिए आप जो हमारे चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस कर लें। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले दिन अगले दवा के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।